नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो दोस्तों आज हम बताएंगे बरसात के मौसम में या सर्दी का मौसम आता है या जब मौसम बदलता है तो बच्चों को क्या हो जाती है, सूखी खांसी होती है। तो सूखी बच्चे हों बूढ़े हों कोई भी हो, तो जब सूखी खांसी होती है तो उसका बहुत ही अचूक उपाय है। आपने थोड़ा सा सेंधा नमक लेना है, एक चुटकी, और उसमें 1 चम्मच शहद डालना है और उसको अच्छी तरीके से आपने मिक्स करना है। फिर उसको इस तरीके से आपने चाट चाट के खाना है। तो थोड़े दिन जब आप ये नुस्खा अपनाते हैं तो आप देखेंगे जो आपकी खांसी थी ना, बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी। तो सूखी खांसी अगर होती है तो नमक और शहद का ये नुस्खा अपनाइए, बहुत ही कारगर है ये नुस्खा। इसी के साथ में प्रेमलता, धन्यवाद, नमस्कार।